बहुत चमत्कारी पत्थर मैं बजा के दिखाता हूँ आपको। देखिए गाइस, इसमें से कैसी आवाज़ आ रही है, घंटी जैसी आवाज़ आ रही है। और ये नॉर्मल पत्थर, इसमें कैसी आवाज़ है, इसमें आवाज़ ही नहीं आ रही है। देखिए गाइस, ये रितेश भैया बजा रहे हैं। देखिए गाइस कितना चमत्कार है यार। यहाँ पर साइंटिस्ट ने भी खोज करके देख लिए, यहाँ पर कोई ऐसा धातु वातु कुछ भी नहीं है। अब ये देखो गाइस, उनका भी यही मानना है कि यह एक चमत्कारी पत्थर है। अब इसको देखो। देखिए गाइस, तो गाइस हमने आपके लिए इतनी मेहनत की है। लाइक और आप भी एक लाइक और सब्सक्राइब तो दे ही सकते हैं आपके छोटे भाइयों को। तो ठीक है गाइस, आपने देख लिया है। और आप भी कभी आना चाहें तो आ सकते हैं रतलाम ज़िले के बेरछा गांव में।